ये डिस्कवर 125 है, ये इसकी टाइमिंग चैन की आवाज़ आ रही है। तो हम बताएंगे कि टाइमिंग चैन कैसे डलती है। ठीक है दोस्तों, इसकी टाइमिंग चैन जहाँ पे किक लगी हुई है वहाँ साइड होता है। तो अब इसको खोलेंगे हम, क्लच को खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ कि कहाँ से चेंज होती है। चैन ये यहाँ होती है, ये सामने दिख रही होगी आपको। तो हम यहाँ से इसको खोलेंगे, ऊपर से इसको खोलेंगे हेड को, यहाँ से आती चैन यहाँ से होती है। तो हम इस चीज़ को खोलने वाले हैं। सबसे पहले हम हेड का कवर खोलेंगे, उसके बाद हेड को खोलेंगे, फिर आगे उसके बाद खोल के बताता हूँ क्या करना उसके आगे। इसको भी निकालना ज़रूरी होता है। इसके लिए गरारे निकालनी तो क्लच पुली खोलनी पड़ती है। तो पहले क्लच पुली भी खोलें साथ में। क्लच ये गाइड से हमारी ठीक है। तो टाइमिंग चेंज होएगी, टाइमिंग चेंज डाल देते हैं। ये हमारी टाइमिंग चैन है। अभी इसको यहाँ से निकालेंगे और नीचे से पकड़ेंगे, उस गरारी में हम लगा देंगे ऐसे करके। तो ये हमारी टाइमिंग चैन लगे ऑल कंप्लीट होगी। और ये हमारी गेम जो कि हम इस तरीके से सेट करेंगे इसको। ये हमारी सेट हो गई है। इस तरीके से हमारी जो टाइमिंग चैन डलती है। अब जैसे हमने जो भी चीज़ खोली थी वैसे के वैसे लगा देंगे वापस। तो टाइमिंग चैन डालने का यही तरीका है, आसान सा। थैंक यू दोस्तों।